यहाँ ये लोग अपना अपना मुखौटा दिखा रहे होते हैं, लेकिन इस बूढ़ी माँ के पास मुखौटा नहीं होता है तो बूढ़ा आदमी मजाक उड़ाने लगता है, जिससे बूढ़ी माँ उदास हो जाती है। तभी इसका बेटा कहता है कि मैं तुम्हारे लिए मुखौटा बनाता हूँ, और लकड़ी को लेकर चला जाता है और लकड़ी के ऊपर कमाल का चित्र बनाता है और कटिंग औजार की सहायता से लकड़ी को मुखौटा के आकार में बदलने लगता है। दोस्तों, जब तक यह लड़का मुखौटा तैयार करता है तब तक आप वीडियो को लाइक कर दीजिए, और आप लकड़ी के कलाकारी से संबंधित वीडियो देखना पसंद करते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट बॉक्स में अपना नाम जरूर लिखिए। दोस्तों, इस नेक लड़के ने एक सुंदर लकड़ी का मुखौटा तैयार किया है, जो पेंट और पॉलिश करने के बाद में अपनी माँ को देता है, जिसे देखकर उसकी माँ बहुत खुश होती है और उस बूढ़े आदमी को दिखाती है, जिसे बूढ़ा आदमी छूकर उसको तारीफ करता है, जिसे बूढ़ी माँ डांट देती है और बूढ़ा आदमी रोने लगता है। यह देख बूढ़ी माँ अपना मुखौटा उसे दे देती है।